हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय किचन। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी मैगी पनीर समोसा। चलिए देखते हैं ये समोसा कैसे बनता है। यहाँ पे मैं मैदा ली हूँ, ऐसे छोटे कटोरी में आधे कटोरी से ज़्यादा। और अब इसके अंदर मैं ऐड कर लूँगी थोड़ा सा 1/2 टेबलस्पून काला जीरा और 2 टेबलस्पून ऑयल। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी नमक स्वाद के हिसाब से। ये सारे चीज़ को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे 5 से 10 मिनट तक। ये देखिए मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। अब मैं इसके अंदर ऐड कर लूँगी थोड़ा सा पानी, थोड़ा थोड़ा करके पानी हम इसके ऐड करेंगे और इसको डो बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पे मेरा डो बन के रेडी हो गया है। अब हाथ से थोड़ा ऑयल लगाएंगे और इसको फिर से 5 मिनट तक भूनेंगे। हम इसके अंदर ऑयल लगे भूनने से ये हमारा जो समोसा बनेगा तो बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। ये देखिए यहाँ मेरा डो बन गया है। अब इसको मैं साइड कर लूँगी। अब बनाऊँगी मैं स्टफिन बनाने के लिए यहाँ कढ़ाई पे मेरा ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर ऐड कर लेंगे कटा हुआ प्याज और प्याज को थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे जैसे कि ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। ये देखिए यहाँ पे मेरा प्याज गोल्डन ब्राउन होकर फ्राई हो चुका है। अब इसके अंदर मैं ऐड कर लूँगी कटा हुआ गाजर और मटर। ये दोनों को 5 मिनट तक थोड़ा फ्राई कर लेंगे जैसे कि ये पक जाए। और यहाँ पे मैं 2 मैगी रखी हूँ डालने के लिए। ये देखिए यहाँ मैगी को हम थोड़ा सा तोड़ के इसके अंदर डालेंगे छोटे छोटे टुकड़े करके। अब इसके अंदर ऐड कर लेंगे पानी और मैगी को बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए यहाँ पे मेरा मैगी पक गया है। अब इसके अंदर मैं ऐड कर लूँगी टेस्ट मेकर। यहाँ पे 2 मैगी ली थी मैं, इसीलिए यहाँ पे 2 टेस्ट मेकर मैं ऐड कर रही हूँ। टेस्ट मेकर के साथ मैगी को हम मिक्स करेंगे और थोड़ी देर पकाएंगे इसको। और मैगी हमारा पक गया है देखिए। अब इसके अंदर मैं ऐड कर लूँगी पनीर। पनीर को मैगी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे मेरा स्टफिंग बन के रेडी हो गया है मैगी और पनीर का। अब इसको निकाल के रख दूँगी मैं प्लेट में। अब यहाँ पे हम लेंगे हमारा डो को फिर से थोड़ा घून लेंगे हाथ में और इसका छोटा छोटा बॉल बना लेंगे। ये देखिए इसी साइज़ का हम छोटा छोटा बॉल इसका बना लेंगे। यहाँ पे मेरा सारा बॉल बन चुका है। अब यहाँ पे मैं बेलन के ऊपर थोड़ा सा मैदा का पाउडर ले लूँगी और उसके ऊपर छोटा सा बॉल ले लूँगी। बॉल को हम बेल के रोटी जैसा शेप दे देंगे। ये देखिए यहाँ पे मेरा रोटी जैसा शेप बन गया है ये। अब इसको मैं बीच में फोल्ड कर दूँगी और इसका एक साइड कट लगा दूँगी। ये देखिए पास पास में हम छोटा छोटा करके कट लगा रहे हैं। ज़्यादा लंबा करेंगे तो ये निकल जाएगा। इसे छोटे छोटे करके हम इसको कट लगा देंगे और इसको फोल्ड कर लेंगे और चिपका लेंगे एक साइड में। अब मैं इसके अंदर भर लूँगी स्टफिंग। और समोसे को हम फोल्ड कर लेंगे और दोनों तरफ से चिपका लेंगे। ये देखिए एक तरफ चिपक गया और ये दूसरी तरफ चिपक गया। ये देखिए मैं यहाँ पे और एक बॉल ले रही हूँ। ऐसे करके मैं सारे बॉल को समोसा बना दूँगी। यहाँ पे मेरा सारा समोसा बन के रेडी हो गया है। इसको हम अब बेक करेंगे। बेक करने के लिए यहाँ पे एक प्लेट ली हूँ मैं। प्लेट के ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और उसी ऑयल को हम हल्का हल्का करके लेके सारे समोसे के ऊपर लगा लेंगे। ये देखिए यहाँ पे मैं हल्का हल्का करके सारे समोसे के ऊपर ऑयल लगा रही हूँ। हम यहाँ पे ज़्यादा ऑयल नहीं लगाएंगे क्योंकि ज़्यादा ऑयल का हमारे यहाँ पे ज़रूरत ही नहीं है। हम थोड़ा थोड़ा ऑयल लगाएंगे तो हमारा समोसा बेक हो जाएगा। यहाँ पे जो बचा हुआ ऑयल था उसको मैं प्लेट की चारों तरफ लगा ली हूँ
और उसी प्लेट में मैं सारे समोसे को रख दूँगी। ये देखिए यहाँ पे मैं एक एक करके सारे समोसे को रख रही हूँ। और अब देख रहे हैं ये समोसा बिल्कुल मार्केट जैसा ही बना हुआ है और इसका शेप, इसका डिज़ाइन बिल्कुल मार्केट जैसा ही बना हुआ है। आप देख पा रहे होंगे कितना सुंदर दिख रहा है ये। और ये बेक के लिए रेडी हो गया। और बेकिंग के लिए यहाँ पे मैं ओटीजी को 10 मिनट पहले प्री हीट करके रखी थी 180 डिग्री टेम्परेचर में। अब इसके अंदर हम हमारा समोसा रख देंगे। आप ओटीजी का कवर बंद कर लेंगे और यहाँ पे मैं टाइमिंग सेट कर रही हूँ 10 मिनट का और 180 डिग्री टेम्परेचर सेट कर रही हूँ। 10 मिनट बाद ये देखिए यहाँ पे मेरा समोसा बेक हो गया है। कितना सुंदर दिख रहा है ये समोसा, कितना गोल्डन होके बेक हुआ है यहाँ पे और बहुत ही क्रिस्पी दिख रहा है। आप देख पा रहे होंगे बहुत ही क्रिस्पी दिख रहा है और बहुत ही गोल्डन होके बेक हुआ है। आप इसको बनाइए, खाइए और प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइएगा ये समोसा कैसा था।